नमस्कार दोस्तों, WIF गोल्ड चैनल में आपका स्वागत है। बात करेंगे इस वीडियो में अगले 10 से 15 दिनों का मौसम का कि अगले 10 से 15 दिनों में उत्तर भारत, मध्य भारत, पूर्वी भारत, पश्चिमी भारत और दक्षिणी भारत में कैसा रहेगा मौसम। इस वीडियो में जो हमारे मौसमी सिस्टम दर्शाए गए हैं वो अनुमानित हैं, इसमें कुछ चेंज यानी कि बदलाव भी आ सकते हैं। तो अगर बदलाव होता है तो हम लगातार उस वीडियो को अपडेट करते रहते हैं और आपको लगातार इसकी इस तरह की जानकारियाँ मिलती रहती है। तो आप आगे देख सकते हैं कि मौसमी सिस्टम के बारे में और अगले 10 से 15 दिनों का मौसम पूर्वानुमान के बारे में।